हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज करेंगे हम अपना ब्रेक की पेड चेंज करेंगे। पेड तो नहीं, पूरा कैलिबर ही चेंज करेंगे। ये है मेरा पुराना कैलिबर और मैंने नया भी ऑर्डर किया है फ्लिपकार्ट से। प्राइस ऑलमोस्ट 300 ऐसा पड़ा। ये है न्यू ब्रेक कैलिबर, सॉरी ये ब्रेक कैलिबर। ये मैंने लगा दिया है धीरे धीरे करके। और इस ब्रेक कैलिपर के बाद मैं अपना पुराना बॉटम ब्रेकर भी चेंज करूंगा, क्योंकि वहाँ पे पानी जमकर वो पूरा ख़राब हो गया है, इसलिए आवाज़ कर रहा है। इसलिए मैंने सोचा बॉटम ब्रेकर भी नया लगा लूँगा। ये देखो, मैं लगा लेता हूँ अपना न्यू ब्रेक पैड को। ये मैंने लगा दिया ब्रेक कैलिपर, सॉरी बार बार ब्रेक पैड ही आ रहा है, ब्रेक कैलिपर। यह बॉटम ब्रेकर ओपनर टूल। फर्स्ट आपको इस कैप को ओपन करना पड़ेगा, फिर यहाँ पे जो नाट है उसको लूज करके वो क्रैंक है उसको निकालना पड़ेगा, पैडल क्रैंक को। उसके बाद धीरे धीरे आपको उस तरफ की क्रैंक को भी निकालना पड़ेगा। ये देखिए, मैं उस साइड का भी निकाल लेता हूँ। निकले ऐसा वाला चाहिए। Bikin bajiro. Posone video lah sal burung. Last di video lah sal sekre. दिले आ रहा है। क्रैंक को निकालने के बाद अभी बारी है बॉटम ब्रेकर को निकालना। बॉटम ब्रेकर को निकालने के लिए आपको एंटी क्लॉकवाइज घुमाना होगा, ये है पुराना वाला बॉटम ब्रैकेट, बॉल वाला, और अभी नया है वो बियरिंग वाला। ये गतिया है। ये है पुराना बॉटम ब्रेकर जो साइकिल के साथ आया था। ये अच्छा नहीं है और इसका परफॉर्मेंस एंड प्राइस भी बहुत चीप है। 100 या 150 में मिल जाता है ये पुराना बॉटम ब्रेकर जो साइकिल के साथ आता है। और ये है नया मेरा न्यू बॉटम ब्रेकर जो मैंने खरीदा था फ्लिपकार्ट से। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आपको ये इसको लगाने से पहले आपको क्लीन करना पड़ेगा। Menurut itu ide dah tipe itu Ini hazard bah. अगर आपके पास ग्रीस है तो थोड़ा अप्लाई करें, क्योंकि डालने में और लगाने में कोई दिक्कत ना हो, इसलिए। उसके बाद ग्रीस लगाने के बाद धीरे धीरे, बिल्कुल धीरे धीरे करके आप लगा लीजिए न्यू बॉटम ब्रेकर को, बिल्कुल हल्के तरीके से। इसको टाइट करने के लिए ऐसा टूल चाहिए। थोड़ा थोड़ा करके इस साइड भी करना पड़ता है। Voice over itu kan. Langsung full di mah kalau nasi dah. बॉटम ब्रेकर लगाने के बाद फिर से आपको क्रैंक का जो नाट बोल्ट है उसको लगा लीजिए। Ini mau Febikwik tu kapan bayar kasih tak dia? Febikwik bayar bajiro. टाइट है का दर करो। निकले ऐसा वाला चाहिए। Bikin bajiro. Posone video lah sal burung. Last di video lah sal sekre.
एडजस्टेबल ड्रिल से टाइट करना पड़ेगा ऐसे करके। सेम प्रोसेस उस तरफ भी करना पड़ेगा ये क्रैंक को लेके। কিন্তু ভিডিওগ্রাফার ছিল 5 দিন আমার ইনকাম খেলে আনিছি দিও अगर ये ध्यान रखना है, अगर ये ऊपर है तो ये वाला नीचे होगा। डायरेक्शन ठीक करके लगाना पड़ेगा, सही डायरेक्शन पे, सही ऑर्डर पे। ये बिल्कुल ऐसा होगा अलाइनमेंट। इस नट बोल्ट को एंटी क्लॉकवाइज घुमा के एडजस्टेबल रिंग से टाइट करना पड़ेगा। पकड़ो यार हैंडल। अपना खुद की साइकिल को आप खुद ही सर्विसिंग वगैरह जो भी खराब हो गया पार्ट उसको खुद ही ठीक करना चाहिए। ऐसे करने से आपका वो मैकेनिकल नॉलेज भी थोड़ा बढ़ता है और आगे फ्यूचर में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होता। आप खुद से आप अपने आप ठीक कर पाते हैं। इसलिए मैं तो अपने आप नट बोल्ट सब टाइट कुछ करने के अपने बाद आप ही कर लेता कैप हूँ। लगा लो इनसे। अगर मुझे नहीं आता तो मैं थोड़ा बहुत यूट्यूब देख लेता हूँ, उसके बाद मैं कर लेता हूँ। और जो भी bottom bracket टूल्स और- है मैं बाजार से खरीद के ले आता हूँ, नंग बॉयस बन खुद ही ठीक कर लेता हूँ। अगर जो भी प्रॉब्लम आए तो मैं खुद ही लगा लेता हूँ। तो मैंने बॉटम ब्रेकर और न्यू ब्लैक कैलिपर भी लगा लिया है। अब चेक करते हैं, रोड पे थोड़ा चेक कर लेते हैं उसका परफॉर्मेंस। ब्रेक तो बिल्कुल बढ़िया काम कर रहा है और बॉटम ब्रेकर भी बहुत स्मूथ चल रहा है, कोई आवाज़ नहीं कर रहा है। तो मिलती है अगले वीडियो पे। बाय बाय, थैंक यू एंड थैंक यू वॉचिंग माई वीडियो। प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल।